अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी सब दोस्त कैसे ने, सब ठीक ठाक हो। अज माशाल्लाह धूप निकली है, मौसम बहुत मज़े का बनया होया है। तो अज दे व्लॉग सब दोस्तों को खुशामदीद। इंशाल्लाह जो भी सारा दिन मसरूफियत होएगी उन्हें रिकॉर्ड करांगे। माशाल्लाह बहुत अच्छा आगाज़ होया है। शावर लिया, उस तो बाद नाश्ता किया है। माशाल्लाह जी यूके दे विच घर वाला नाश्ता भी मिल जाना समझ लो अल्लाह की रहमत नालों घट नहीं है। तो हुण जनाब मैं यूनिवर्सिटी जान लग्या, शहजाद भाई मैंने रस्ते स्टेशन पर ड्रॉप करेंगे। तो उस तो बाद उन्होंने भी कोई अपॉइंटमेंट हैगी है, वो उधर चले जाएंगे। वापसी तो इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। गांधी जी शाम भाई दोबारा इंशाल्लाह मुलाकात होती है। आओ मैं तुम ड्रॉप करा ऐसी फिर जी ठीक है जनाब, फिलहाल वास्ते जाने हैं, फिर मिलेंगे। टाटा जी। गड्डी बिल्कुल रेडी है तो इंशाल्लाह चलो दिशान में बैठो। चलो अपनी सीट पे हम जनाब आगाज़ करने हैं सफ़र का। बाकी इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है रस्ते च। जी जी असी जा रहे हैं अपॉइंटमेंट वास्ते। उसी ने इंसान को पैदा फिर किया, इंशाल्लाह होती है गपशप। जी बेटा उसी ने उसको बोलना सिखाया। ओके। मैं असले नहीं हो मिलता आसमान और जमीन में जितने लोग हैं सब उसी से मांगते हैं। वो हर रोज किसी न किसी काम में होता है। लो जी हम मोटरवे का सफ़र होने लग्या शुरू। उस बाद फिर तुहाडे वास्ते तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? हाँ जी मेरे सारे शहजादे भी कैसे ने, सब ठीक ठाक हो। लो जी अपॉइंटमेंट तो हो गए फ्री। तो हम जनाब जान लगे हैं घर नूं। ਲੈਗ ਪੀਸ ਬਣੇ ਨੇ ਬੇਕਡ ਹੋਏ ਹੋਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਜ ਖਾਣੇ ਆ
पहले उत्ते निचोड़ने लीमू, ठीक है। फिर बेगम ਨੂੰ देने ਆ रिव्यू कि कैसे बने ने, ठीक हो गया। ते हसदे वसदे रहो ते खांदे पींदे रहो, ठीक है। वाह जी वाह। बहुत मज़े से बनाने में मज़ा आ गया। Mikey, what's going on? Why is the sky so foggy and